मुझको पढ़कर किताब कर डाला, हर वर्ग लाजवाब कर डाला। मैं तो बस एक कली थी गुलशन की, उसने छूकर गुलाब कर डाला। कितने सपने सजाए थे मैंने, मेरे ख्वाबों को ख्वाब कर रोग है ज्योति। इश्क एक ऐसा रोग है ज्योति जिसने खाना खराब कर डाला। दोस्तों, आपको कभी न कभी मोहब्बत हुई होगी। आपने अभी तक गणित का हिसाब सुना होगा, लेकिन प्रेम का भी हिसाब होता है। अगर आपसे कोई कहे कि मैंने तुम्हें जो प्रेम किया है या मैंने तुम्हारे लिए आज तक जो कुछ भी किया है उसका हिसाब दो, क्या कहती है एक लड़की अजनबी शहर में, अनजान से रास्तों के बीच, अनसुलझे से सवालों के बीच, अनकही सी दास्तां को कहानी बनाने के लिए, जिंदगी के जालिमपन से अकेले जूझते देख, कोई अपराजित सा हाथ उसे जकड़ लेना चाहता है। डर और अकेलेपन से पारो सा उसका अमौन मन कुछ खुशगवारियों की खलिश में देवदास मानकर उसका हाथ थाम लेता है और शुरू होता है रंगमंच, बेपनाह मोहब्बत वाला। जिंदगी का छोटा छोटा जिद्दीपन और इश्क का खिलौनापन, जिसमें दोनों लोग मिलकर चाबी भरने लगे। दुख में, धूप छांव में और बाजारी बारिश में साथ रहना खूब भाने लगा था उसे। पर इन सबके बीच कुछ मासूम सी खताओं के मार्फत और कुछ नामालूम से नैपन, अनसुलझी अकुलाहट, अंतर मौन, अवाक और अचेत स्तब्ध सी रह गई कि मनुहार की केमिस्ट्री के बीच ये गणित का शिगुफा कैसे है। वो तो चाहत का हिसाब चाहता था, और वो भी पूरा। प्रश्नमाला के विवरण में उत्तर प्रत्युत्तर कौंधने लगे कागज के कोरेपन पर और मोहब्बत की इकहरी ताकीद को भांपकर उसने भी कबूतर से कहला भेजा, हाँ, करूंगे हिसाब पूरा पूरा। लेकिन प्रतिवाद भी, प्रतिवाद ये कि क्या तुम भी हिसाब दे सकते हो उन आंसुओं का जो तुमने मेरे कांधे पर गिराए थे, उन एहसासातों की खुशबुओं का जो तुम्हें सिर्फ मेरे पास मिलती थी, उस बंदगी का जिसे हर बार मैं तुम्हारे पाले में निर्वासित करती रही, उस सतीपन का जिसमें यम के द्वार से खींच लाने को अड़ गई थी एक दिन। अगर इन सब की हाँ है ना, तो सुनो, तैयार हूं मैं भी तुम्हारे हर हिसाब का
हिसाब करने को। के कांधे पर दुनिया भर को घूम लिया, कष्ट समूचे दूर हुए जब मां ने मस्तक चूम लिया। बंगला तुमको आज जरूरी लगता है, पर माँ का चश्मा बनवाना क्यों मजबूरी लगता है। थोड़े पंख लगे तो तुमने माँ से रिश्ता तोड़ दिया, थोड़े पंख लगे तो तुमने माँ से रिश्ता तोड़ दिया। खुद की खातिर महल और माँ को वृद्धाश्रम में छोड़ दिया। माँ के बिन क्या शेष बचेगा खुद की कहो कहानी में, माँ के बिन क्या शेष बचेगा खुद की कहो कहानी में। बेशर्मो पिता दुखी हैं तो फिर सारा जीवन व्यर्थ रहा। एक बेटी है, माँ से शिकायत करती है जब वो घर से बाहर निकलती है। चाहे वह जिस भी रूप में मिले, लेकिन जब हमारे फनों को फांस कर, फप्तियां कसकर, फंदा लगाकर मारने की कोशिश, सुनाकर, क्योंकि तुम्ही ने तो कहा था चलते वक्त मत लगना किसी के मुंह पर। मां, तुमने कभी ऑफिस में, कभी बस के कतार में, कभी सड़क पर, भीड़ का बेहिया हाथ कोशिश करता है मुझ तक पहुंचने की, और मैं तुम्हारे सीख के दुपट्टे में सिमटती जाती हूं। एक रोज जो उसने भेज दिया था मेरी मुट्ठी में मुड़ा सा कागज, मैं फेंक कर लौट आई, बिल्कुल जैसे तुमने कहा था मेरे बैग में जरूरत का सामान रखते वक्त। मां, अब तो सड़क पर अकेली चलने से भी डरती हूं। कल ही तो घसीट लिया चलती गाड़ी ने एक को, और आज उसकी आत्मा भटक रही होगी जैसे मोबाइल दर मोबाइल उसके रक्त रंजित शरीर की तस्वीर। मां, अब तो सहनशीलता की दीवार भी धड़कने लगी है। कब तक वो हमारी छातियां नापते रहेंगे, कब तक उनकी जुबान यूं ही फप्तियां कसती रहेंगी हम पर।
कब तक उनके बर्छी से हाथ हमारी मर्यादा को तार तार करते रहेंगे? कब तक दौड़ेंगी कारें हैवानियत के खेल का मैदान बनती रहेंगी? और माँ तुम्हारी नसीहतें, तुम्हारा डर और तुम्हारी बेबसी कब तक हमें कमजोर और लाचार बनाती रहेंगी माँ? कब तक? मेरी हर जिद बिना सोचे वो झट से मान लेती है। मेरे सब दर्द वो आवाज से पहचान लेती है। करूं मैं लाख कोशिश अपने गम उससे छुपाने की, माँ रख दे हाथ माथे पर तो सब कुछ जान लेती है। अगर आपको भी है ऐसी संजीदा भरी शायरी सुनने का शौक, कविताएं सुनने का शौक, गजलों का शौक, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।